हेलो एवरीवन एंड मसी शालोम। कैसे हो दोस्तों? आशा करते आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी अच्छा हूँ। आप सबके दुआ प्रभु के अनुग्रह से मैं बीते हुए दिन से आज तक बहुत अच्छा हूँ और मैं स्वागत करता हूँ एक और नए वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साइड में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। आप सबसे यही रिक्वेस्ट है। और गाइस, अभी मैं लंच करने गया हुआ था तो वहाँ से अभी वापस जा रहे हैं ड्यूटी। तो काम फंस गया हुआ है आज हम लोग का काफ़ी ज़्यादा, और वो भी दिखाएंगे आप लोगों को। हम लोग का जो है DHL ब्रेकर फंस गया हुआ है तो उसी के लिए जा रहे हैं। कुछ काम उधर फंस गया है और अभी जो है उसी को ठीक करने के लिए जा रहे हैं। थोड़ा काम बाकी है, उसमें टाइमिंग करना भी बाकी रह गया है, टाइमिंग करना है। और आप लोग देख पा रहे होंगे इतना ज़्यादा धूप है इधर। धूप होने के कारण शरीर को पूरा कमज़ोर कर दे रहा है इतना धूप। एक तो प्यास, ऊपर से धूप, और नीचे से स्विच में क्या है इतना गर्म है, इतना गर्म लगता है क्योंकि नीचे जो है गिट्टी बिछाया गया है। गिट्टी के कारण काफ़ी गर्म लगता है। दुलरे गाते को ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱡᱟᱠ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱠᱟᱫᱟ ᱟᱞᱮ ᱥᱮ ᱟᱨ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱟᱝ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱨᱮ। ᱟᱨ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ज़्यादातर सितुंग ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ इक्विपमेंट रे कमी कान तले आयमा गोटे और सितुंग इयाते हड़मो हो अभी बांग मज बुझा हड़मो को सवा ले मरिया एकदम जो भी निया उद्गार दिन रे सितुंग का विदाउट कैप ते दो बार कभी दड़िया सितुंग इन लगी तो बोले और आपे को लगी तो चल का चों ना दे ले तो उन पे कमेंट बॉक्स रे आ तीन तो DHL ब्रेकर ले टाइमिंग ले हताव दो ना रिया टेस्ट आदो कुछ ना रे प्रॉब्लम हुई कना दो ना ले जूता आर ले बिना आदो वीडियो दो ने बुनी दु दड़े पे चिदा ओंडे कमी हुई तो खानते वीडियो बुनी दु दड़े पे हुई दड़े का बीच बीच रे जनी जहाना भी ओंडे ना व्यू बुनी दु पे आर का दो बुनी दु दड़े पे नि दो 400 के भी स्विच आट कना आर DHL ब्रेकर दो ओनी कना 400 के भी रिया नि दो DHL ब्रेकर कना ओनटा दो नेल पे सितुंग इयाते इना मौज बांग नेलोक कना। और ओने दो सीमेंस ब्रेकर कना। सीमेंस ब्रेकर दो ना रे पैनल चितान के ताना ना और सीमेंस रे सिटी कना नो दो DHL CBT या सिटी दोना सिटी गिले बिना दा बोले सॉरी गाइस बिना दो बांग बोले सिटी हो टेस्टिंग हुई कना का दो समय समय बछर रे और ब्रेकर हो और नेल दरे कना पे सितुंग के खानते डिते मरिए अति बांग मज जब जहाँ से रे तो दुरु लनखा गिटी लनखा निया हो जंग रे निंका मज बुझा अति जियर बुझा तो दाका जम चलाव कान था दाका जम बताएं तो रुआर कना 1 बजे आले दाका जम रे टाइमिंग कना तो निया उनकाना कमी कना बोले बांग तीस हो समय रे दो बाम छुट्टी दरिया अति कुमागी आले समय रे आले लंच ले चला कना 1 बजे बखान दो हने का 2 बजे 3 बजे का 4 बजे हले चलाव कना लंच का काम तो ने कमी ये दिए थोड़ा कमी रिया प्रेशर तहना से ओना येते और आलेया नोडे का तो काटा ब्रेकर काटा बेरे ले कमी का नोडे सामान को नोडे लो हट करा किट को सितुंग कदा आ सितुंग ये तो का दो किट बिनाते DCRM टाइमिंग किट ना हो चिका हैंगो आ जैसे कि रीट लेन का दिखा किटुआ नेल दरे ना पाए नवा हो नवा रे ओना रे जो वायर को निये भीतर में ना DCRM किट का नवाटा दो और लीड का ना दे अले टूल्स कना और एक्सटेंशन बोर्ड नोडे सप्लाई ला हताव दा नोरे अना दो कना DCRM टाइमिंग किट कना नो दो नीटा दो कना टाइमिंग वाला किट कना नो दो ठीक है पूरे टोटल नोडे 3 बॉक्स में ना दो टाइमिंग वाला DCRM नो दो 1 2 नोडे लतार नोडे कना बले जी कदा टाइमिंग रे काम ना तलाते नाते नोवा रे मत काम नोवा किन रे जरूरत बनी जब DCRM हुई उन समय नोवा दो और बका दो टाइमिंग दो नियम मत और DCRM हताव खादा निये जो पेने रिया कमी लगा अदो इने डिटेल ते बाबुन चला नेन के दाबुन और ओने मेन लिफ्ट के चला चितान दो निये मेन लिफ्ट नोडे लतार को हम ऑपरेट दड़िया ओंडे नोडे को हम ऑपरेट दड़िया और हांडे ओंडे मेना ओने ब्लैक बोर्ड रे लतार रे ओंडे को हम ऑपरेट दड़िया चितान लतार लगी और नोडे को ऑपरेट खाली जहाँ ठे तिंगु थिर कते
खाली आना चितानाम लताराम जहाँ से मूव रिया थान का ओना मते कामा और हांडे को दो लहा से इदी से लहा से बैक से इदी ओना रिया कामा ना लगी कना तो ठीक है गाते को एमा गोटे बइन लय गुना तिना वीडियो दा सेंका के नेक्स्ट वीडियो को निमा मा तिना लगी तो एंका के अब तो पला कम वीडियो को ना बाबा